सो हे देयर, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरीके से जो आपके सिस्टम में जो बैकग्राउंड नॉइज़ आता है व्हेन यू आर रिकॉर्डिंग, जब भी आप कुछ रिकॉर्ड कर रहे होते हैं या फिर स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो या फिर कोई सॉन्ग रिकॉर्ड कर रहे हो, देन हाउ यू कैन कम्प्लीटली रिमूव द नॉइज़ फ्रॉम योर रिकॉर्डिंग। जी हाँ गाइस, 100% आपकी रिकॉर्डिंग में से जो बैकग्राउंड नॉइज़ होगा वो कम्प्लीटली ही रिमूव हो जाएगा गाइस, विद द हेल्प ऑफ दिस सिंपल मेथड। So guys, let's start the video. First, open your Chrome browser, and this method is only working for PC and laptop. It is not for Android devices. So in the search bar, type Crisp, KRISP, Crisp download for PC. Okay, guys. So you have to click on it. Crisp download. So guys, I will give you the link in the description to download this. So from here you can download it and तो guys ये मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है और मैं इसी की हेल्प से अपनी वॉइस को भी रिकॉर्ड करता हूँ guys. After installing this from here, you will get in this lower taskbar, you will get the Crisp here. Just click on it and आपको इसमें एक ईमेल आईडी डालना होगा, देन इट विल स्टार्ट। तो गैस जैसे ही आप किसी भी सॉफ्टवेयर में रिकॉर्डिंग करें तो मेक श्योर कि आप इस रिमूव नॉइज़ को इनेबल कर दें। बेसिकली ये खुद से ही इनेबल हो जाता है, अदरवाइज ये खुद से इनेबल नहीं होता है किसी रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर के थ्रू। देन आप इसको मैनुअली खुद से इनेबल कर सकते हो गैस, एंड देन यू कैन स्टार्ट योर रिकॉर्डिंग। सो गैस आई विल ऑल्सो शो यू द डेमो फॉर दिस, ये कितनी नॉइज़ को रिमूव कर सकता है। तो गैस यहाँ पे मैं अभी एक रिकॉर्डिंग का सैंपल लूँगा जो कि बिना क्रिप्स के मैं अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करूँगा। तो गैस मैं यहाँ से इसको ऑफ कर दे रहा हूँ, ठीक है गैस। तो यहाँ ये मैंने ऑफ कर दिया, अभी मैं रिकॉर्ड करूँगा, देखते हैं कितनी बैकग्राउंड नॉइस इसमें आती है विदाउट यूजिंग क्रिप्स। 1 2 3। तो गैस ये रिकॉर्डिंग बिना क्रिप्स सॉफ्टवेयर की था। अब मैं रिकॉर्ड करूँगा सॉफ्टवेयर को इनेबल करके। आई एम जस्ट इनेबलिंग इट, मैं इसको इनेबल कर रहा हूँ, अभी मैं रिकॉर्ड करूँगा, देन यू विल चेक द डिफरेंस। 1 2 एंड 3। तो गाइज आप यहाँ से डिफरेंस देख सकते हैं दोनों रिकॉर्डिंग्स में कि विद द क्रिप्स कितना क्लियर रिकॉर्ड होता है गाइज, एंड विदाउट यूजिंग द क्रिप्स आप देख सकते हैं कितना बैकग्राउंड नॉइज आ रहा होगा उस पहली वाली रिकॉर्डिंग में। Hope you guys find this video useful. If you like the video, then please subscribe my YouTube channel. Thank you for watching and stay safe.